Hi guys and welcome to my channel Beauty Secrets by Payal. I'm good and hope you all are perfect. तो आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल विंटर स्पेशल कफ रेमेडी लेकर आई हूँ जो कि बच्चों के लिए और एल्डर पीपल के लिए बहुत ही अच्छा है. इनफैक्ट मेरे घर में जब मेरी गुड़िया बीमार होती है, शी इज़ 5 years old, तो वो ही मैं उसे देती हूँ. बिकॉज मार्केट मेडिकेशंस का ये होता है वो काफ़ी ड्राउजी होती हैं और बच्चों को वो पीकर नींद आती है और उसमें केमिकल्स भी होते हैं. तो इट्स बेटर आप वो मेडिसिन दो बच्चों को खांसी के लिए और कोल्ड के लिए, जिससे कि उन्हें बहुत जल्दी फ़र्क हो और आपको वो दवाई देने में कोई एतराज़ भी ना हो. तो वो रेमेडी बहुत ही सिंपल है. वो कैसे बनाने हैं वो हम स्टार्ट करते हैं. और जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो बहुत ही सिंपल हैं. 4 इंग्रेडिएंट्स हैं. जो पहला इंग्रेडिएंट है दैट इज़ अ मैजिकल इंग्रेडिएंट. दिस इज़ अनियन. हमको एक स्मॉल अनियन या अगर बड़ा है तो हाफ अनियन जूस लेना है, और जिंजर अदरक, और एक हमें इस साइज़ का अदरक लेना है और अदरक का भी जूस लेना है अलॉन्ग विद द पील. आप इसे अच्छे से वॉश कर लीजिए ताकि इसमें कोई भी मिट्टी विट्टी ना रहे. तो हमें ये साइज़ का एक अदरक लेनी है. और उसके बाद पेपरकॉर्न्स, काली मिर्च, 3 to 4 पेपरकॉर्न्स लेने हैं, बट हमें क्रश करके लेने हैं. हमें ये ऐसे नहीं लेने हैं, क्रश करके हमें अपने ये रेमेडी में डालने हैं. और जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट और लास्ट इंग्रेडिएंट है दैट इज़ हनी. ये जो हनी है ये हनी ऑर्गेनिक हनी है. ये मैंने कहीं से मंगवाया था, बट आप कोई भी हनी अपनी चॉइस का जो भी आपकी कंट्री में अवेलेबल है वो आप ले सकते हैं. बट ऑर्गेनिक हनी अगर आपको मिलता है दिस इज़ द बेस्ट. सबसे पहले आपको एक क्लीन कंटेनर लेना है एंड अ क्लीन स्पून, और मेक श्योर कि इसमें कोई भी इम्प्योरिटी ना हो. और इस कंटेनर में हम 4 टीस्पून्स ऑर्गेनिक हनी मिक्स करेंगे. ऑर्गेनिक हनी बहुत ही अच्छा होता है, ये प्योर होता है. क्योंकि जो मार्केट वाली हनी होते हैं वी आर नॉट श्योर कि उसमें कितना शुगर कंटेंट है. बिकॉज़ आजकल बहुत सारी चीज़ें एडल्ट्रेटेड फॉर्म में आती हैं जो कि हम इस चीज़ का पता नहीं लगा सकते कि ये कितना प्योर है. और ऑर्गेनिक हनी 100% प्योर होता है. सो इसीलिए आई प्रेफर टू यूज़ दिस. और अब हम इन तीनों चीज़ों का हम इसमें जूस मिक्स करेंगे. आप विद द हेल्प ऑफ अ ग्रेटर इसका जूस निकाल दीजिए, और उसके बाद जूस हम इस रेमेडी में मिक्स करेंगे और पेपरकॉर्न्स को भी क्रश कर लेंगे, जो कि मैंने ऑलरेडी इसका जूस निकाल के रखा हुआ है और पेपरकॉर्न्स को भी क्रश करके रखा हुआ है. वो हम इस रेमेडी में मिक्स करेंगे. तो ये जूस है जो कि जिंजर और अनियन का मैंने मिक्स किया है, और ये हम इसमें डाल देंगे. इट इज़ अप्रॉक्सीमेट 2.5 टीस्पून to 3 टीस्पून आपको डालना है. और ये पेपरकॉर्न्स है, काली मिर्च को मैंने क्रश कर दिया है, वो हम इसमें डाल देंगे. और डालने के बाद हमें मेक श्योर करना है कि जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं हम उसे अच्छे से ब्लेंड कर दें, अच्छे से मिक्स कर दें आपस में. सो आफ्टर मिक्सिंग ऑल द इंग्रेडिएंट्स, मैंने ये जो क्लीन एयर टाइट कंटेनर लिया है और इसमें ये मैंने मिक्स कर दिया है और पोर कर दिया है. और ये जो मेडिकेशन है, ये जो कफ सिरप है, ये लेना कैसे है वो मैं आपको बताती हूँ. फॉर चिल्ड्रन 1 टीस्पून 3 to 4 टाइम्स, एंड एडल्ट्स 2 to 3 टीस्पून दिन में 2 या 3 बार. और एक बार जब ये लेना शुरू करेंगे आपका जो कफ है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगा और पूरे विंटर आपको कफ की प्रॉब्लम नहीं होगी. ये जब भी कफ या कोल्ड की स्टार्टिंग होती है, यूज़ दिस, ट्राई दिस, एंड आई एम श्योर आपको ये बहुत पसंद आएगी, क्योंकि ये मेरी फेवरेट रेमेडी है और मैं ये बहुत यूज़ करती हूँ चाहे विंटर हो या समर हो. सो व्हाट आर यू वेटिंग फॉर? मेक इट, ट्राई इट, एंड प्लीज़ अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, डू सब्सक्राइब माई चैनल एंड ऑल्सो फॉलो मी ऑन इंस्टा at Beauty Secrets by Payal. एंड अपार्ट फ्रॉम दैट, अगर आपको मेरी रेमेडीज़ अच्छी लगती हैं, डू शेयर विद योर फ्रेंड्स ऑन सोशल मीडिया. और आपको अगर कुछ पूछना है लाइक एनी इशू रिलेटेड टू स्किन, हेयर, हेल्थ, डू आस्क मी. आई विल मेक अ वीडियो फॉर यू. टिल द टाइम, जब तक कि मैं नेक्स्ट रेमेडी लेकर आती हूँ, टेक केयर ऑफ़ योर सेल्फ. बाय बाय.